नमस्ते दोस्तों, समर्थ जीएस में मैं एन झा आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं अपने इस चैनल पर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित जीएस एवं करंट अफेयर्स रोज लेकर आता हूं। इस कड़ी में मैं आज आप लोगों के लिए 17 अप्रैल का करंट अफेयर्स लेकर आया हूं। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें एवं उसके बगल के रेड कलर के बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे मेरी सभी वीडियो की जानकारी आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि ईडब्ल्यूएस कोटे के तहत किसने केंद्रीय विश्वविद्यालयों में 2 लाख से अधिक सीटें बढ़ाने के लिए मंजूरी दे दी है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर क, कैबिनेट। कैबिनेट ने हाल ही में आर्थिक रूप से पिछड़े ईडब्ल्यूएस लोगों को दिए गए 10% आरक्षण को लागू करने के लिए केंद्रीय विश्वविद्यालयों और देश के उच्च शिक्षण संस्थानों में 2 लाख से अधिक सीटें बढ़ाने के लिए मंजूरी दे दी है। साथ ही सरकार ने करीब 4,315 करोड़ रुपये की वित्तीय मदद भी की है। चलिए आज के हम अपने दूसरे प्रश्न की तरफ चलें। वैज्ञानिक ने किस महासागर में एक ऐसे बैक्टीरिया की खोज की है जो तेलीय पदार्थों को अपना भोजन बनाता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ख, प्रशांत महासागर। चीन की ओशियन यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक ने हाल ही में प्रशांत महासागर में एक ऐसी बैक्टीरिया की खोज की है जो तेलीय पदार्थों को अपना भोजन बनाता है। खोज किए गए बैक्टीरिया केवल हाइड्रोजन और कार्बन परमाणुओं से बने हैं। चलिए आज के अपने तीसरे प्रश्न की तरफ चलें। भारतीय नौसेना के लिए किसने युद्धपोत डिजाइन करने के लिए वर्चुअल रियलिटी केंद्र का उद्घाटन किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर क, एडमिरल सुनील लांबा। एडमिरल सुनील लांबा भारतीय नौसेना के लिए हाल ही में नौसेना के प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा ने युद्धपोत डिजाइन करने के लिए वर्चुअल रियलिटी केंद्र का उद्घाटन किया है। इस वर्चुअल रियलिटी केंद्र से देश में बनाए जाने वाले युद्धपोत की क्षमता बढ़ेगी। चलिए हम अपने चौथे प्रश्न की तरफ चलें। R.A. शंकर नारायणन को किस बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ग, केनरा बैंक। R.S. शंकर नारायणन को हाल ही में केंद्र सरकार ने केनरा बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। R.A. शंकर नारायणन को वित्तीय क्षेत्र में 35 वर्षों से अधिक का अनुभव है और वे फाइनेंस में MBA भी कर चुके हैं। चलिए हम अपने पांचवें प्रश्न की तरफ चलें। न्यूयॉर्क टाइम्स और किसे हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ग, वॉल स्ट्रीट जर्नल। न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉल स्ट्रीट जर्नल को हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनके परिवार से संबंधित जानकारियां सामने लाने के लिए दिया गया है। चलिए हम अपने छठे प्रश्न की तरफ चलें। निम्नलिखित में से किसने देश में विकसित लंबी दूरी फायर करने वाली सबसोनिक क्रूज मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किया? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर घ, DRDO। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO ने हाल ही में भारत में विकसित लंबी दूरी फायर करने वाली सबसोनिक क्रूज मिसाइल निर्भय का सफल परीक्षण किया है। यह मिसाइल 0.6 से लेकर 0.7 मैक की गति से उड़ सकती है। चलिए हम अपने सातवें प्रश्न की तरफ चलें। जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के चौथे चरण को जारी करने के लिए किसने मंजूरी दे दी है? इसका सही जवाब है केंद्रीय मंत्रिमंडल। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के चौथे चरण को जारी रखने के लिए मंजूरी दे दी है। इस चरण के अंतर्गत 2021 से 24 की अवधि के दौरान 5 GSLV उड़ानें शामिल है। चले हम अपने आठवें प्रश्न की तरफ चलें।
17 अप्रैल को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ख, विश्व हीमोफीलिया दिवस। 17 अप्रैल को विश्व भर में विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। यह दिवस हीमोफीलिया तथा खून बहने वाले विकारों के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए हर वर्ष मनाया जाता है। चलिए हम आज के 9वें प्रश्न की तरफ चलें। भारत के हर्षिल दानी ने किस खिलाड़ी को हराकर नीदरलैंड में डच इंटरनेशनल बैडमिंटन का खिताब जीता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ग, मेड्स क्रिस्टोफरसेन। भारत के हर्षिल दानी ने डेनमार्क के मेड्स क्रिस्टोफरसेन को फाइनल मुकाबले में हराकर नीदरलैंड में डच इंटरनेशनल बैडमिंटन खिताब जीता है। हर्षिल दानी ने मेड्स क्रिस्टोफरसेन को 47 मिनट में 15, 21, 21, 12, 21, 13 से हराया। चलिए हम आज के अंतिम और 10वें प्रश्न की तरफ चलें। किस देश ने दुनिया का सबसे पहला लड़ाकू ड्रोन बनाया है जो पानी और जमीन पर चल सकता है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर घ, चीन। चीन ने हाल ही में दुनिया का सबसे पहला लड़ाकू ड्रोन बनाया है जो पानी और जमीन पर चल सकता है। चीन ने साथ ही बनाए गए इस ड्रोन का सफल टेस्ट किया है और इस ड्रोन सीधे सैटेलाइट के द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये आज के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न थे। दोस्तों, मैं अपने इस चैनल पर रोज करंट अफेयर्स एवं विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा से संबंधित जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आता हूं। तो दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगती हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी अवश्य करें। धन्यवाद।